अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैंने ऑर्डर किया है चिकन ग्रिल जैलपिनो चीज़ बर्गर। मुझे बहुत अच्छा लगा था, तो मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर करूँ। रावलपिंडी में गुलज़ार कायद में ये ब्रांच है, और मैं ये अभी आपको दिखाऊंगी कि इसमें क्या है। इसमें है फ्राइज़ और एक बर्गर, और बर्गर ऐसा यू कैन नेवर बी इग्नोर, कि आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते। मेरे मुंह से पानी आने लगे कि आप इसको खाए बगैर नहीं रह सकते। आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते, यू नो। इसकी जो बर्गर है उसकी क्वालिटी बहुत मज़े की है, बहुत यम्मी है। और इसमें है लेटस, चीज़, ग्रिल्ड चिकन, और इसमें है जैलपिनोस। इट्स टोटली यम, मज़े का, यमी। अब मैं आपको खा के बताती हूँ कैसा है ये। पहले पानी पी लो थोड़ा सा। डिलीशियस। यम। मैं बर्गर इंजॉय करती हूँ, आप वीडियो देखें ये बर्गर कैसे बना। लिटरली यू विल एंजॉय इट। मैं खा लूँ, आप वीडियो देखें। आइए देखते हैं ग्रिल बर्गर कैसे बनता है। यहाँ पर इन्होंने ग्रिल बर्गर बनाने के लिए ग्रिल सेट की हुई है, और पहले इन्होंने मैरिनेटेड चिकन, बोनलेस चिकन जो है वो यहाँ पर रखा है ग्रिल होने के लिए। यहाँ पर देखिए, पहले जब इसकी एक साइड ब्राउन हो जाएगी, जब एक साइड ऑलमोस्ट कुक होगी, तब आपने इसकी साइड को चेंज करना है। फिर इसको चिकन की मैरिनेशन जो है वो आप जैसी चाहे भी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने एक वीडियो स्टेक्स वाली जो थी अपने चैनल पे अपलोड की भी थी, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं, चिकन स्टेक्स, और उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। इसका टेस्ट जो है वो सेम टू सेम वैसा था, और अगर आप अपनी मर्ज़ी का जो है वो टेस्ट लाना चाहें तो आप उसको चिकन को जो है अपनी मर्ज़ी से जो है ना वो मैरिनेट कर सकते हैं। फ़्राइज़ भी साथ में हैं इसके बर्गर के, इसलिए फ़्राइज़ जो थी वो फ्राई हो रही थी। तो यहाँ पर जो है अब जो बर्गर बन्स हैं उनको थोड़ा सा ग्रिल कर रहे हैं, ताकि उस पर जो है वो क्रिस्पी आ जाए, और उस पर भी जो है ना वो इस तरह से बन जाए, मतलब जो ग्रिल का जो एक निशान होता है वो वाला। अब चिकन जो था वो रेडी हो चुका था। अब चिकन को जो है वो छोटे छोटे पीसेस में करना है, तो ताकि मतलब बर्गर के अंदर जो है ना वो कम्प्लीटली फिल अप हो जाए। चीज़ जो है वो थोड़ी सी मेल्ट हुई है उसके ऊपर, और तो उसको भी जो है वो 2 हाफ्स में कट कर दिया था। बर्गर जो था मैं वहाँ पर शूट कर रही थी, तो यहाँ पर उन्होंने जो नीचे वाली जो लेयर होती है ना उसके ऊपर सैलड वगैरह कम्प्लीटली लगा दिया था, तो मैं वो मिस कर गई हूँ। तो बर्गर के ऊपर लेटस, टमेटोज़ और जैलपिनोस डाल के, तो जो चिकन की जो स्टफिंग है, मतलब जो हमारा ग्रिल्ड चिकन है, वो उसके ऊपर रख दिया। अब जो बर्गर बन्स के जो थे उसके ऊपर डाली है चिली गार्लिक सॉस, और ये है सीक्रेट क्रीमी मेयो सॉस। मतलब मैंने उनसे पूछा था कि इसमें क्या है, लेकिन उन्होंने नहीं बताया। और ये वो चीज़ है जो इस पूरे बर्गर को जो है वो मज़ा कराती है, मतलब ये इसकी वजह से जो है ना वो बहुत मज़े का है। और ये डिप जो है, अगर हम उनको बोलें कि हमें सॉस चाहिए, तो वो हमें डिप बना के देते हैं और इसके अलग से चार्ज करते हैं। बर्गर इज़ फिनिश्ड। थोड़ी सी फ्राइज़ रह गई हैं, अब मैं वो खा रही हूँ। नहीं, कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो? आई होप यू विल एंजॉय इट।
तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।